एक चालाक बंदर रहता था। गर्मी के दिन थे। गांव के एक आम के पेड़ पर पके हुए मीठे आम लटक रहे थे। किसान बगीचे की रखवाली कर रहा था, लेकिन बंदर ने मौका देखा और चुपके से पेड़ पर चढ़ गया। उसने एक बड़ा रसदार आम तोड़ा और भागने लगा। किसान चिल्लाया, अरे बंदर, आम छोड़। लेकिन बंदर तेजी से कूदता कूदता पेड़ से उतरा और जंगल की ओर भाग गया। उसने पेड़ पर बैठकर मजे से आम खाया और हंसने लगा। सब बच्चे यह नजारा देखकर हंस पड़े